નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો જ્ઞાન સેવા ચેનલ માં હું અજય લુંડિયા આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રો નું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું આજ રોજ લેવાયેલું ધોરણ 7 વિષય હિન્દી નું પેપર સોલ્યુશન આપણે જોવાના છે જે જિલ્લા શિક્ષણ સમિતિ જિલ્લા પંચાયત બોટાદ દ્વારા લેવાયેલું છે દ્વિતીય સત્રનું તો આપણે સૌપ્રથમ પ્રશ્ન નંબર 1 થી શરૂઆત કરીએ તો પ્રશ્ન નંબર और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में दीजिए पहला प्रश्न हम भी बड़े महान में पुरखों ने क्या कहा तो किसी ने धन माल की लालसा मत करो ले किसी से धन माल की लालसा मत करो दूसरा प्रश्न चौथी स्त्री ने अपने बेटे का परिचय कैसे दिया वह न तो गंधर्व सा गायन गायक है न प्रेम सा बलवान और न ही बृहस्पति का सा बुद्धिमान तीजो प्रश्न मालव जी शिवाजी का वध करने के लिए क्या तैयार हो गया फैन की लालच में आकर दो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लीजिए पहला प्रश्न अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है तो मनुष्य

तीसरा प्रश्न सुनो तो दिए गए काव्य पंक्ति पंक्तिओं का भावार्थ लिखिए तो हमें तुम्हारे भावार्थ लिखवाना है तीसरा प्रश्न निम्नलिखित तो पोलिश शब्द का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए तुम्हारा मातृभाषा में अनुवाद करवाना है प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित ढांचे से बस से कहानी लिखिए हमारी कहानी लिखवानी है पांचवा प्रश्न दिए गए शब्दों का लिंग परिवर्तन करके वाक्य लिखिए हिरण तो हिरनी हिरनी दौड़ रही है बीजो माताजी तो पिताजी पिताजी बाजार गए थे त्रिजो बेटा तो बेटी बेटी पढ़ रही है चौथा प्रश्न लेखिका तो लेखक लेखक कहानी लिखता है बालक तो बालिका बालिका खेल रही है शेरनी तो शेर शेर बाहर रहा है प्रश्न नंबर 6 निम्नलिखित वाक्य में से विशेषण छांटकर वर्ण भेद कीजिए पहला प्रश्न परेज परेज बहुत हंसिया छात्र है तो हंसिया हाँ गुणवाचक विशेषण दूसरा प्रश्न 10वीं कक्षा में 40 छात्र हैं, तो निश्चित संख्यावाचक विशेषण विधि में एक किलो हल्दी ली तो एक किलो परिणाम वाचक विशेषण चौथा प्रश्न यह पूर्ण वादा की है तो यह सार्वजनिक विशेषण प्रश्न नंबर पांच रोहित ने दो लीटर तेल मंगवाया तो दो लीटर परिणाम वाचक विशेषण छठो प्रश्न वहां कौन खड़ा है तो क्या वहां सार्वनामिक विशेषण प्रश्न नंबर सात क्रिया के काल जानकर उसके प्रकार बताइए हम पहले मोरबी रहते थे तो भूतकाल तीजो प्रश्न अनिल कल पतंग उड़ाएगा तो भविष्य काल तीजो प्रश्न मीना बाग में फेल रही है तो वर्तमान काल चौथा प्रश्न वह विद्यालय जा रहा है तो वर्तमान का पिताजी अखबार पढ़ रहे थे तो भूत हम कल प्रयाग जाएंगे तो भविष्य का आठवां प्रश्न कार्य को पढ़कर उनके आधार पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न आप किस कार्य में किस किस की जय की गई है तो कि जवान के और विज्ञान की विज्ञान के शोध से किसका सिलसिला शुरू हुआ तो सुविधा का सिलसिला चला तीसरा तो प्रश्न विकास के जादू से किसकी बसत होती है समय और समय और शक्ति की दूरवर्ती बातचीत के लिए कौन से उपकरण काम आते हैं तो मोबाइल कंप्यूटर पेजर वेक्स फैक्स पांचवा प्रश्न एक पल में मानव आज कहां से कहां पहुंच जाता है जयपुर से मथुरा एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंच जाता है प्रश्न नंबर दिए गए शब्दों के आधार पर कोई छुटकुला का निर्माण करिए बस कर दस प्रश्न दिए गए भाव पत्र के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए तो आना आप प्रश्न ना जवाब आप प्रश्न इस उपभोक्ता भंडार का नाम क्या है तो दीनदयाल उपभोक्ता भंडार बीजो प्रश्न इस दुकान को किसने मान्य की है तो सरकार ने प्रति आदमी आपको कितनी चीनी मिलेगी तो तौसौ पचास ग्राम चौथा प्रश्न आपको गेहूं लेने के लिए कितने रुपये देने होंगे पांच पॉइंट चालीस रुपये पांचवा प्रश्न इस दुकान पर कैसा नमक मिलता है तो आयोजन छठा छठो प्रश्न मिट्टी के तेल का हम क्या उपयोग करते हैं तो रिया जलाने चावल प्रति आदमी कितने किलोग्राम मिलते हैं तो क्या छह पॉइंट पांच कि साढ़ा छ किलोग्राम प्रश्न नंबर अग्न समय सरणी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला तो प्रश्न रोहन रोज सुबह कितने बजे उठता है तो सात बजे रोहन सुबह आठ बजे से दस बजे तक क्या करता है तो के गुरु गुरु और खेलना तीसरा प्रश्न रोहन स्कूल जाने की तैयारी कब करता है तो दस बजे से ग्यारह बजे तक विश्रांति का समय कौन सा है तो एक दस से एक पंचावन अग्यार बजे से बजे तक रोहन क्या करेगा तो प्रार्थना सभा में हिस्सा लेगा प्रश्न स्कूल से छुट्टी कब होती है तो पांच बजे से छह बजे तक सातवां प्रश्न रोहन ग्यारह बीस से एक दस तक क्या करेगा तो स्कूल में पढ़ाई करना बारहव प्रश्न दिए गए विषय पर पत्र लेखन कीजिए कोई एक कि अपनी बहन की शादी में चार दिन की छुट्टी देने की अनुमति मांगते हुए कक्षा शिक्षिका को पत्र लिखिए अथवा पर्यावरण में वृक्षों का महत्व समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए आ पत्र अँ वीडियो पूरा थाय से जो वीडियो गमे तो वीडियो ने लाइक कर देवा चैनल पर नवा हो तो चैनल ने सब्सक्राइब कर देवा અને તમારા મિત્રો ને આ વિડીયો શેર કરી દેવાનો છે